बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको दिखाएंगे कि घर में सर्दियों के मौसम में जो हीटर हम यूज़ करते हैं उस हीटर के अक्सर रॉड जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं। अभी जैसा कि आपको दिखा रहा हूँ कि ये एक रॉड है, ये ख़राब है और दूसरा जो है वो बिल्कुल ठीक है। नीचे आप देख सकते हैं इसका जो स्विच है वो भी 2 पे है। ठीक है, और एक ऑन है एक नहीं। इसको तब्दील कैसे किया जाता है और इसको क्या क्या मसला हो सकता है, स्प्रिंग टूट सकता है या कोई और मसला है, वो आपको दिखाएंगे। ठीक है, और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें।